तो अभी हम मालशेज घाट में हैं और जैसा कि आप देख रहे हैं कि आगे कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा है। हम थोड़ा सा ही विजिबिलिटी है तो उस पर ही गाड़ी चला रहे हैं। बहुत मज़ा भी आ रहा है। तो जैसा कि आप देख रहे हैं पूरे बादल छाए हुए हैं और लाइट चालू करके सब लोग गाड़ी चला रहे हैं। हम लोग भी लाइट चालू कर रहे हैं। और जैसे कि लेफ्ट साइड में आप देख सकते हैं, कहीं पे भी देखो सब बादल ही बादल दिख रहा है।